क्यों ना गए इस मौसम को एंजॉय किया जाए और बाहर चले जाए। मैं सोचता हूँ गाड़ी निकाल के बाहर निकल जाए यार, कहीं घूम कर आए। चलें चलते हैं बाहर। रहा नहीं जाता। इसको समझना पड़ेगा हमें कि जब बारिश आता है तो पानी आता है, तब ज्यादा बारिश आता है तो ज्यादा पानी आता है। समझा कि नहीं समझा? हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि सब लोग ही खैरियत से होंगे। माशाल्लाह से आज का जो मौसम है बहुत ही प्यारा है, बहुत ही शानदार मौसम है। अच्छा, तो जो है वो तो हमारा बाहर आने का जो आज का मकसद है वो भी यही है कि क्यों ना आज के मौसम को जो है वो एंजॉय किया जाए। तो इसी तरह का अभी हमारा जो आज का ये व्लॉग है, इसी पर ही हमारा व्लॉग है कि बारिश हो रही है। आए में आप लोगों को जो है वो बारिश हो रही है तो फिर कहीं पर बैठकर हम लोग जो है वो कहीं पर पकोड़े खाएं, कहीं चाय पी जाए। तो बाहर आने का आज का जो मकसद हमारा है वो यही है, तो एंजॉय करें। मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। Internet's gone low, so time is through. Making love with you, so I'ma sit and just lay in my bed with the frost in my hand, getting stuck to the race with you. Fall asleep and cruise now. Stress is getting just a little bit lower. Mind's getting गुड क्वेश्चन, यू आर ए गुड क्वेश्चन। इसी में लगा दो, इसी में लगा दो 50 की और मसाला लगा दो, चटनी अलग दे देना। हाँ I've been crazy, been faking for too long now. Let it take on the world with two arms now. Got me singing right in the dark. No feelings I couldn't start. Ooh, and I swear I proved all the ways I'm here. Got my drink and trying to get what to do, yeah. I better fake it, yeah, we can work together till we make it. Better take a life like we're running out of patience. My mind's gone out way too far. अब फ़िलहाल जो है वो वापस घर जा रहा हूँ। हैदराबाद में जो है वो धूप निकली हुई थी। सुबह हम लोग जा रहे थे तो आप लोग जैसे देख रहे थे, आप लोगों ने व्लॉग में देखा भी है कि जो है वो बारिश हो रही थी मीरपुर खास में। और अब जो है वो हैदराबाद में जब हम पहुँचे तो हैदराबाद में बहुत ज़्यादा सख्त धूप थी। और अब जैसे दोबारा हम वापस मीरपुर खास में पहुँचे तो यहाँ पर फिर जो है वो बूंदाबांदी हो रही है और बहुत ही जो है वो खूबसूरत जो है वो मौसम हो रहा है, बहुत प्यारा मौसम हो रहा है। तो आप लोग देखते रहें इंशाल्लाह। और मैं आपको जो है वो अभी थोड़ा सा मीरपुर खास पहुँचकर जो है वो थादल भी पिलाता हूँ। यहाँ की मीरपुर खास शहर की पूरे सिंध की जो सबसे मशहूर, बहुत मशहूर ड्रिंक है और जो है वो गर्मी के अंदर पीते हैं लोग उसे। वो बहुत ठंडी होती है, बहुत मज़ेदार होती है। तो आए आप लोगों को वो भी ट्राई करवाता हूँ, इंशाल्लाह आप लोगों को वो भी पसंद आएगी। जब तक हम लोग वहाँ पर पहुँचते हैं उससे पहले दिखाता हूँ मैं आप लोगों को कि ये ड्रिंक बनती कैसे है। तो आए देखें। शहर में, गाँव में, धूप में, छाँव में, घर में, सफर में और दफ्तर में, दूध का ताजा मजा है, खस्ता खस्ता और मीठा है, सबसे आगे सबसे ऊपर, पीक फीन सुपर, बिकता है आता है जाता है, हर कोई खुश है सबको ही भाता है, यूं ही निकलता सुपर। हम हैं तुम हैं किसके मजे में, सब ही गुम है किसके मजे
मजे में सबसे आगे सबसे ऊपर बिग क्रीम सुपर बिग क्रीम सुपर Alright, but I'm ain't about to fake it. Yeah, we can work together till we make it. About to take a life like we're running out of pages. I know that times have been hard, but that's alright, cause we found our stress is getting just a little bit lower. Mine's getting just a little. जी तो गाइस फाइनली हम लोग जो है वो पहुंच चुके हैं यहाँ पर। तो अब हम जो है वो थादल का ऑर्डर दे चुके हैं। जो भी ला रही हो दो लाना। तो थादल जैसे ही आती है मैं आप लोगों को ट्राई करवाता हूँ। बहुत मज़ेदार है, इंशाल्लाह आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। A bit closer, but somebody in my life that can make it through. I'll be lost, I'll be found in the broken. Way out in the crowd, feeling open. Find somebody in my life that can make it through. That one's just me, times two. हाँ जी तो गाइस थादल अब हम लोग ने पी ली है, बहुत मज़ेदार थी। तो आप लोग अगर यहाँ पर आए तो ज़रूर यहाँ पर थादल ट्राई करिएगा ब्लाडो शाक में। और अब हम जा रहे हैं। अरे बब्बू नहीं, अरे बब्बू नहीं, अरे बब्बू नहीं कर यार। और अब हम लोग जा रहे हैं घर और फिर जो है वो मेरी मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मेरा ये व्लॉग आज का ज़रूर पसंद आया होगा। तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके। थैंक यू गाइस, अल्लाह हाफिज़।